Hello friends, next question number, this is 6. ओके, 2 नंबर का क्वेश्चन है। क्या पूछा है देखते हैं। ए सॉलिड circular shaft of diameter 100 mm is subjected to an axial stress of 50 megapascal. It is further subjected to a torque of 10 kilonewton meter. The maximum principal stress experienced on the surface is closest to. ठीक है, एक कोई सॉलिड सर्कुलर शाफ्ट है, ठीक, उसमें 2 लोड कंडीशन दी हुई है। एक क्या है, एक सीधा सीधा एक्सियल स्ट्रेस ऑफ 50 मेगापास्कल, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि फर्दर इट इज सब्जेक्टेड टू टॉर्क ऑफ 10 किलो न्यूटन। एक 10 किलो न्यूटन का इस पे टॉर्क लग रहा है, 10 किलो न्यूटन मीटर, ठीक है। तो इसमें पूछा है कि प्रिंसिपल स्ट्रेस कितना होगा, ठीक है। तो प्रिंसिपल स्ट्रेस आप जानते हैं, आपको फॉर्मूला याद होगा, जब लोडिंग कंडीशन 2 डायमेंशनल लोडिंग कंडीशन में, ठीक है, क्या होता है, सिग्मा एक्स प्लस सिग्मा वाई बाई 2 प्लस माइनस अंडर रूट सिग्मा एक्स माइनस सिग्मा वाई बाई 2 का होल स्क्वायर प्लस टाउ एक्स वाई का स्क्वायर, ठीक है, ये होता है। तो आपको देखिए डायरेक्ट शियर स्ट्रेस से आपका सिग्मा आ जाएगा, इधर सिग्मा दिया हुआ है, मान लीजिए सिग्मा एक्स इक्वल टू 50 मेगा पास्कल इज गिवन, ठीक है। दूसरा ये टॉर्क जो लग रहा है, टॉर्क की वजह से क्या आता है, ठीक है, अभी तक हम इतने क्वेश्चन कर चुके हैं। टॉर्क की वजह से क्या आता है, जब भी आप इसको ट्विस्ट करेंगे देयर विल बी ए शियर स्ट्रेस डेवलप होगा, ठीक है। तो इस टॉर्क की वजह से कितना शियर स्ट्रेस डेवलप होगा वो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। सो शियर स्ट्रेस, ठीक है, क्या हो जाएगा, टॉर्क डिवाइड बाई आई पी इंटू आर रेडियस ऑफ दैट शाफ्ट। सो टॉर्क आपको गिवन है 10 इंटू 10 टू पावर 3 लिख दीजिए, किलो न्यूटन मीटर का न्यूटन मीटर हो जाएगा। आर क्या हो जाएगा आपका डी बाई 2, ठीक है। तो डी गिवन है आपका 100 mm, ठीक, तो 100 मीटर में बदल लीजिए, तो 10 टू पावर -3 डिवाइड बाई 2, ठीक है। आईपी पोलर मोमेंट ऑफ एनर्जी है, पोलर मोमेंट ऑफ एरिया क्या हो जाएगा, आप जानते हैं पाई बाई 32 इंटू डी की पावर 4, ठीक। फर्दर इसको 10 टू पावर 3 1 2 3, ठीक है। तो क्या बचेगा 2 16, तो 16 इंटू 10 टू पावर 3 डिवाइड बाई पाई इंटू डी की पावर 4, डी की पावर 4 तो 100 इंटू 10 टू पावर -3 टू दी पावर 4, ठीक। फर्दर इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। इट इज 16 डिवाइड बाई पाई इट कम्स 5.092 इंटू, इनकी पावर्स कैलकुलेट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा 10 टू पावर 3 डिवाइडेड बाई, ये क्या होगा 100 है तो 10 टू पावर 2 और 4 है तो कितना हो जाएगा 8, ठीक है। 10 टू पावर 8 इंटू 10 टू पावर -3 और 4 तो 12, ठीक। तो कितना बचेगा 10 टू दी पावर -4, विशेष बचेगा 5.092 इंटू 10 टू पावर 3 डिवाइड बाई 10 टू पावर -4, विच इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं 5.092 इंटू 10 टू दी पावर 7, 4 चला जाएगा ऊपर, पॉजिटिव का हो जाएगा 3 + 4 7, और इसको फर्दर आप लिख सकते हैं 50.92 मेगा पास्कल, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर में आया था,
इसको आप 50.92 मेगा पास्कल लिख सकते हैं। तो आपको यहां से शियर स्ट्रेस मिल गया। ठीक, अब आपके पास दो ही स्ट्रेस है इसमें, एक नॉर्मल स्ट्रेस जो अपने गिवन है, एक शियर स्ट्रेस है ड्यू टू टॉर्क की वजह से, तो आपने निकाल लिया। अब सीधा सीधा आपको इस इक्वेशन में वैल्यू पुट कर देनी है, तो आपको प्रिंसिपल स्ट्रेस मिल जाएगा। ठीक है, तो इसमें एक टाउ लग रहा है, उसकी वैल्यू है आपकी 50.92 मेगा पास्कल। ठीक है, अब मैं इसको रफ कर देता हूं। टाउ ठीक, अब आपको सिंपल इस फॉर्मूले में आपको रख देना है, सिग्मा 1 इज इक्वल टू टाउ x 50 टाउ y 0/2 प्लस माइनस अंडर रूट 50 माइनस 0/2 प्लस 50.92 का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या आएगा 25 प्लस माइनस अंडर रूट 20 स्क्वायर रहेगा 25 का स्क्वायर प्लस 50.92 का स्क्वायर। इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, कितना आता है 25 स्क्वायर प्लस 50.92 का स्क्वायर, दिस कम्स टू द पावर 1/2। ये आ गया आपका निकल के प्लस माइनस 56.72 इक्वल टू 25 इधर रहेगा, तो इसमें 25 और ऐड कर देते हैं। 25 दिस इज कम्स सिग्मा 1। ठीक है, प्लस लेते हैं तो सिग्मा 1 तो प्लस किया तो आ जाएगा 81.72 और सिग्मा 2 आपका आ जाएगा, अगर माइनस कर देंगे इसको, ठीक है, तो 56.72 माइनस 25 दिस इज 31.72। ठीक है, तो प्रिंसिपल स्ट्रेस पूछा है और मैक्सिमम पूछा, तो मैक्सिमम वाला प्रिंसिपल स्ट्रेस ये हो गया 81.72। ठीक है, तो क्लोजेस्ट पूछा था, तो इसमें क्लोजेस्ट हो गया आपका 82। ठीक है, तो 82 मेगा पास्कल इज योर राइट आंसर। ठीक है, इसमें कोई डाउट है तो आप जरूर कमेंट बॉक्स पर लिखें, पूरी कोशिश करेंगे आपका डाउट सॉल्व करें। ठीक है, आप पर्सनली हमसे हमारे फेसबुक पेज पर चैट कर सकते हैं रिगार्डिंग एनी डाउट, और इस हमारे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी